ऐसे भोले बनकर है बैठे। हाय, यहाँ पे आपको एक लाइन दिख रहा होगा बिल्डिंग के जस्ट ऊपर, जस्ट हियर, बिल्डिंग के जस्ट ऊपर। अभी मैं इस लाइन का सोर्स दिखा रहा हूँ। देख सकते हो एक लाइन है, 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 और ये दिस इज़ द हियर, दिस इज़ ए सोर्स। वहाँ पे आपको एक चिमनी दिख रही होगी, मतलब क्लियर नहीं दिख रहा होगा, लेकिन चिमनी का जो टिप है मतलब